वालेकुम गाइस, वेलकम टू न्यू व्लॉग। गाइस यार उम्मीद करता हूँ सब हेरो हेरे से होंगे। तो यार गाइस आज छत पे आए हैं तो आज धूप वगैरह निकली है। शुक्र करते हैं क्योंकि तो कल बहुत सर्दी थी। आज पेंट वगैरह की अब तक कोशिश करेंगे करने की, क्योंकि अब टाइम नहीं मिलता। अब ट्यूशन जाना होता है शाम को, तो इसलिए हमने अब सुबह व्लॉग वगैरह बनाया करेंगे। और गोश्त वगैरह भी खोले 5-10 मिनट में, और ये मुर्गियाँ वगैरह भी अभी खोली, और पैरट भी अभी लेके आया हूँ नीचे से। हमारे जो बेटे थे वो सारे मार गए, तो दोनों पता नहीं एक उड़ गया, बाकी एक किधर घूम गया, पता नहीं किधर गया। तीन हमारे बटेरे थे, तीनों पता नहीं, दो घूम गया और एक उड़ गया। अभी आज चीज़ें वगैरह लानी है, दिल तो यही कर रहा है कुछ ना कुछ तो लाए हैं आज। हमारा तो दिल है पिजन वगैरह लाए, क्योंकि वो भी दोनों दोनों उड़ गए हमारे। वो कबूतर दूसरा जो उस दिन व्लॉग बनाया था उसमें वो उड़ गया था, कबूतरी उड़ गई थी। इस वजह से बहुत कबूतर लाने का दिल तो नहीं कर रहा, क्योंकि उड़ जाते हैं फिर वापस नहीं आते। तो अब जाएंगे, एक लेके आएंगे और फिर बाद में एक और मादी लेंगे। अब ये हम क्यों रख रहे हैं, क्योंकि इससे नस्ल वगैरह बढ़ेगी, अच्छा लगता है। तो अब बस ये घोषणी वगैरह भी 1-2 दिन है इसके, तो वो भी बच्चे देने लगी है। और साथ अभी धूप भी निकली हुई है, साथ साथ बारिश भी हो रही है। धूप भी निकली हुई है, बारिश भी हो रही है। तो माशाल्लाह ये भी हमारा पता नहीं अकेला रह गया। वो हमने उसे अकेला बंद किया था तो वो मार गया। वो ये पता नहीं किधर निकल गया था। गाइस यार चक डाल गए, बड़ा मुश्किल से उस दिन पकड़ा था। पहले वाले वो बाहर निकला, वो उड़ गया था एक पैरट, और पीछे से मादी अकेली रह गई थी, वो मार गई। अब ये कल पकड़ा है, पता नहीं परसों पकड़ा, जब भी पकड़ा है। अब इसे उतारते हैं, फिर नीचे रख के आते हैं, तो फिर मिलते हैं या इधर रखते हैं। गाइस यार हमने छोड़ दिया गाइस यार भाई को पकड़ा दिया, तो भी वहाँ वगैरह तो नहीं चल रही। दिल कर गुदा वगैरह बनाए हैं, दिल तो कर रहे देखते हैं। गाइस यार हमने आपसे उम्मीद है कि 1K सब्सक्राइबर आप जल्दी से जल्दी करवाएं। हमने ये सुना था कि धूप और बारिश एकदम एक साथ हो तो दुआ कबूल हो जाती है। अब हमारी दुआ है इंशाल्लाह आप जल्दी से जल्दी 1K सब्सक्राइबर करवाओगे। हमें आपसे उम्मीद है आप 1K सब्सक्राइबर जल्दी से जल्दी करवाओगे। तो उम्मीद है आपसे उम्मीद है, क्योंकि आप ही करवा सकते हैं, हम खुद तो नहीं कर सकते। आपसे उम्मीद है, आपके लिए सारा कुछ करते हैं। तो जल्दी से जल्दी 1K सब्सक्राइबर कंप्लीट करवाएं। और फिर अभी बहुत काम इसका करना है। शायद हमारा तो दिल है कि हवेली ले, लेकिन तो सब्सक्राइबर वगैरह नहीं बढ़े, क्या करें। अब खुद तो नहीं पैसे जमा करते, क्योंकि महंगी 5 लाखों की मिलती है महंगियाँ वो भी। तो क्या करें, आप लोग सब्सक्राइबर वगैरह बढ़ाओगे तो फिर पैसे इकट्ठे करेंगे, इनकम आएगी तभी तो बात है, ऐसे तो नहीं ना होता। आप सब्सक्राइबर जल्दी से जल्दी 1K सब्सक्राइबर करवाओ। उम्मीद है आप 1K सब्सक्राइबर जल्दी से जल्दी करवाएंगे। तो अभी इन लोग को खाना वगैरह लेके आना, और गोशों को इन्होंने 5 दिन वो खाना, 4-5 दिन इन्होंने वो खाना खाया। थोड़ा खाते हैं, फिर थोड़ा सा अंदर लेके जाते हैं, वो अंदर खा लेते हैं, बाकी रख देते हैं। तो अभी आपसे उम्मीद है 1K सब्सक्राइबर की, तो भी पतंग वाला उड़ाते हैं, दिल तो कर रहे चलो आए चलते हैं।
कल तो उड़ा था, आज भी उड़ गया तो वही आ जाएगा। वही यार अब तंग वगैरह इसलिए बनाते हैं क्योंकि साले और रहते हैं, हमारा भी दिल करता है, तो हमने सोचा व्लॉग वगैरह भी बनाया करें यार, सब कुछ दिखाएंगे आपको। तो जब तक 1K सब्सक्राइबर जल्दी से जल्दी करवाओ फिर आगे तो वैसे यार अब हमने जाना है कुछ लोग के घर जाना है, तो फिर क्या पता व्लॉग ना बना पाए, लेकिन मैं वहाँ भी बना लूँगा। तीला सही लाया पुसी सही है चसा में तीला लाई पेचा भी ला सा जे डर जोटी के पेचे ना वीडियो में सी दाल गुडे उन भी दाल डेट गुडे ना डासा वीडियो बना सा अरे आखिर ठीक है ना अरे पेट हाउस का मतलब पेट हाउस भी चीज़ें तो आप लाएंगे, मतलब वो भी हम कहेंगे व्लॉग ना के चीज़ें वगैरह नहीं लाएंगे, सब कुछ लाएंगे और साथ साथ पतंग वगैरह भी उड़ाया करेंगे क्योंकि आप दिल हमारा भी करता है, सब बाकी उड़ाते हैं तो हमारा भी दिल करता है यार। हाँ चले गए ना बाजार सही क्यों रह गया आखिर सब नहीं आया सही चाबी कहीं दे ही दे रहे चाबी दे ही जा रहे मैं चाबी की मैं छता था पीछे चले गए रे क्या है अपने टाइम है पतंग वगैरह बना लिए आगे उड़ाया था फिर मैं नहीं था, मैं गया था नीचे तो फिर व्लॉग नहीं बनाया इस वजह से। तो दोनों पतंग उड़े हैं, फजान भाई उड़ा रहे हैं और बाकी एक मुस्तफा भाई उड़ा रहे हैं, दोनों कोशिश कर रहे हैं उड़ाने की। आगे उड़ तो गया था यार गई ये रैबिट वगैरह पता नहीं क्या खा रहा है, माल्टे का छिलका खा रहा है, बाकी ये खाना वगैरह खा रहे हैं वगैरह मुस्तफा भाई को देने लगा। तो अभी तक वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो। अभी कन्नी वगैरह दूँ, आज पतंग वगैरह उड़ ही नहीं रहा कोई, पता नहीं क्यों। आज इतवार है तो गए होंगे ट्यूशन बच्चे। उड़ी है थोड़ी सी, कल उड़ी थी जो बनाई थी फुटबॉल का। फजान भाई को बुलाते हैं, फजान भाई आओ यार चैनल लगाओ फुटबॉल। फजान भाई यार परेशान हुए हैं, पता नहीं क्या कोई मसला हो। चलो लगे चेक नहीं मोटे चेक नहीं उत्ते वाले नाल लाइव जे कोई शक नहीं चक मेरी चेक नहीं विवा जट दिया चले सरदारी लगे चेक नहीं मोटे चेक नहीं उत्ते वाले नाल लाइव रखी अख नहीं वेरी कख नहीं गेम घूमदी आ बैठे फोन चक नहीं पिछे जग नहीं लाई लग नहीं लगी कईयां दे आ उत्ते तक अग नहीं कौड़ा लगदा सवा पुछी जरा जाके नाम चले था जट तां पहली मल्ली बैठा था अगे कड्डिया भलेखे कई वारी जे कोई शक नहीं करी चेक नहीं बीबा जट दिया चले सवारी लगे चेक नहीं वड्डे चेक नहीं उत्ते वाले नाल
बंद की थी। में इंशाल्लाह आपको ये वीडियो मिलेगी। तो अहमद भाई के घर वाले आए थे तो उन्होंने बुला लिया। तो करता हूँ कोई वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही।